सिंह, लेट्स स्टार्ट हेल्दी लाइफस्टाइल। आज मैं आप लोग के लिए लेके आया हूँ दूध का काढ़ा, जो मैं अपने लास्ट वीडियो में ही बताने वाला था, बट बिकॉज ऑफ सम रीजंस मैं नहीं बता पाया। सो दूध की काढ़े के जो बेनिफिट्स हैं वो लास्ट टाइम काढ़े के थोड़ा सा सिमिलर है। ये जो काढ़ा है ये भी आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, बट ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है अगर आपको कफ एंड कोल्ड है तो। ये 2 से 3 दिन के अंदर जो कोल्ड और कफ आपको हफ्ता भर रहता है वो ये 2 से 3 दिन के अंदर क्योर कर देता है। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, बिकॉज हमारे भैया को हुआ था, मोर देन 15 डेज रहा। बहुत सारे कफ सिरप्स उन्होंने ट्राई किए, बट जब उन्होंने इस काढ़े को यूज़ किया विद इन 2 डेज फ़र्क दिखा, एंड आफ्टर 4 डेज वो बिल्कुल ठीक हो चुके थे। सो इसमें हम बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स, हर्ब्स, स्पाइसेस यूज़ करते हैं। सो इनके जो भी बेनिफिट्स हैं वो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिख दिए हैं, आप जाके वहाँ पे पढ़ सकते हो। ये काढ़ा जो है बहुत जगह पे गोल्डन मिल्क और टर्मरिक मिल्क के नाम से भी जाना जाता है। तो ये मैं दूध का काढ़ा इसलिए लेके आया बिकॉज मैंने एक प्रॉब्लम ऑब्जर्व किया हम लोगों का, जो है कि हम लोग कुछ भी डिनर के बाद कुछ भी बिटर, कुछ भी कड़वा चीज़ खाना पसंद नहीं करते हैं और ना पीना पसंद करते हैं। सो दूध जो है वो नॉर्मल चीज़ है, वो आप लोग अपने घर पे भी लेते हो रेगुलर बेसिस पे ऑलमोस्ट। सो उसमें आप जितने भी हमारे इंडियन हर्ब्स और स्पाइसेस हैं, जो भी हमारी होम रेमेडी है, उस चीज़ को मिक्स करके आप कैसे ले सकते हो इजीली, जो कि आपके बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो इसलिए मैं ये दूध का काढ़ा आप लोग के लिए लेके आया। और एक और चीज़ होती है कि हमारे घर में बच्चे जो होते हैं वो काढ़ा पीना पसंद नहीं करते हैं, बट अगर आप दूध में ये सारी चीज़ें मिक्स करके देते हो तो वो बहुत ईजीली कंज्यूम कर लेते हैं। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं दूध के काढ़े के साथ। मैं आपको इंग्रेडिएंट्स बता देता हूँ। मैंने जितने भी इंग्रेडिएंट्स लिए हैं मैंने 2 कप के हिसाब से लिए हैं। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो आप मल्टीप्लाई कर लेंगे। दूध के काढ़े के लिए हमें चाहिए 15 से 20 कुटी हुई काली मिर्च, हाफ टेबल स्पून टर्मरिक पाउडर, 20 ग्राम कुटी हुई अदरक, 1 टेबल स्पून अजवाइन जिसको हमने क्रश कर लिया है, 4 तेज पत्ते, स्वाद अनुसार गुड़, घी, एक मेजरिंग स्पून, 400 ml मिल्क जिसमें हमने 100 ml वाटर मिलाया है। दूध को गर्म होने के लिए रख देंगे। जब तक दूध गर्म हो रहा है तब तक हम काढ़ा बना लेंगे जिसमें हमें दूध को मिक्स करना है। काढ़े के लिए हम पैन में 1 टेबल स्पून घी ले लेंगे। अब हम घी में अजवाइन जो हमने क्रश करके रखा था उसको ऐड कर देंगे। हमने जो 15 से 20 ब्लैक पेपर क्रश करके रखे थे अब हम वो भी ऐड कर देंगे। अब हम इसमें टर्मरिक पाउडर और तेज पत्ता ऐड कर देंगे। अब हम इसमें गुड़ ऐड कर देंगे। मैंने थोड़ा सा गुड़ लिया है, अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। हम इसमें 100 ml वाटर डाल देंगे। अब हम इस मिक्सचर को बॉयल होने देंगे। दूध भी ऑलमोस्ट बॉयल हो चुका है। हम दूध को बॉयल करके इसलिए डालते हैं बिकॉज़ अगर हम दूध को बॉयल करके नहीं डालेंगे तो दूध फट भी सकता है। काढ़ा बॉयल हो चुका है। अब हम इसमें अदरक को ऐड कर देंगे। हम अदरक लास्ट में इसलिए ऐड करते हैं बिकॉज़ अदरक अगर हम स्टार्टिंग में डाल देंगे तो अदरक फ्राई हो जाएगा, जिसकी वजह से जो वाटर है वो अदरक के मेडिकल बेनिफिट्स को अडेप्ट नहीं कर पाएगा। काढ़े को बॉयल होते हुए 5 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें मिल्क ऐड कर देंगे जो हमने बॉयल करके रखा हुआ है। अब हम काढ़े को 5 मिनट और बॉयल होने देंगे। अगर हम ये काढ़ा बच्चों को दे रहे हैं तो हम स्टेन करके देते हैं, और अगर कोई बड़ा इसे पी रहा है तो इसमें से तेज पत्र निकाल के बिना स्टेन किए कंज्यूम करते हैं। तो दूध का काढ़ा रेडी है फ्रेंड्स। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो इस काढ़े से रिलेटेड या फिर लास्ट टाइम वाले काढ़े से रिलेटेड, आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सो प्लीज़ आप इस रेसिपी को घर पे ट्राई करें और अपने इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करें।
थैंक यू सो मच एवरीवन फॉर वॉचिंग द वीडियो। प्लीज़ अगर आपको लगता है कि आपने कुछ भी नया सीखा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो पे कमेंट करके बताएं कि आपको दूध का काढ़ा कैसा लगा, और आप ये शेयर करें बिकॉज बहुत सारे लोग हैं जिनको कफ एंड कोल्ड हुआ है और वो इस बात से डर रहे हैं कि कहीं मुझे कोविड-19 तो नहीं हो गया। सो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बस आपका इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो गया है। सो आप डॉक्टर से चेकअप कराएं, बट इस चीज़ का यूज़ करें ऑन डेली बेसिस अगर आपको कफ एंड कोल्ड है। बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है ये। और घर में रहें, बाहर ना निकलें, गवर्नमेंट के रूल्स को फॉलो करें, WHO के गाइडलाइंस को फॉलो करें और सेफ रहें। Please subscribe, like, share. Thank you so much.